नमस्ते, मैं हूँ गिरीश रामचंदे और एचवीसी क्विज में आप सभी का स्वागत है। Question number 1. What is the displacement of isobutane R600A compressor when compared to R012? R012 की तुलना में आइसोबुटेन R600A का विस्थापन क्या है? ऑप्शन ए 30% लेस, ऑप्शन बी 40% less, option C 80% more, and option D 60% more. The right answer is option C 80% more. R012 की तुलना में आइसोबुटेन R600A का विस्थापन 80% ज़्यादा है. Question number 2. What is the reason for developing heavy frost inside frost-free refrigerator cabinet? फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर के कैबिनेट के अंदर भारी बर्फ विकसित होने का कारण क्या है? ऑप्शन ए ड्यू टू द फॉल्ट ऑफ ओवरलोड प्रोटेक्टर, ऑप्शन बी ड्यू टू द फॉल्ट ऑफ रिले, ऑप्शन सी ड्यू टू द फॉल्ट ऑफ compressor, and option D due to the fault of heater. The right answer is option D due to the fault of heater. फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर के कैबिनेट के अंदर भारी बर्फ विकसित होने का कारण हीटर में खराबी यह है. क्वेश्चन नंबर 3. What should be the fins spacing of evaporator to be kept in low temperature application? कम तापमान में कार्य करने के लिए एवेपोरेटर के फिन्स में का अंतर कितना होना चाहिए? ऑप्शन ए लार्ज, ऑप्शन बी एज पर लोड, ऑप्शन सी मीडियम, एंड ऑप्शन डी स्मॉल. द राइट आंसर इज ऑप्शन ए लार्ज. कम तापमान में कार्य करने के लिए एवेपोरेटर के फिन्स में का अंतर यह लार्ज यानी बड़ा होना चाहिए. क्वेश्चन नंबर 4. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ बारोमेट्रिक एटमॉस्फेरिक प्रेशर? बैरोमेट्रिक वायुमंडलीय दबाव का मूल्य क्या है? ऑप्शन ए 10.88 kg पर स्क्वायर सेंटीमीटर, ऑप्शन बी 1.03 kg पर स्क्वायर सेंटीमीटर, ऑप्शन सी 34 hg, एंड ऑप्शन डी 10.5 psi. The right answer is option B 1.03 kg पर स्क्वायर सेंटीमीटर. बैरोमेट्रिक वायुमंडलीय दबाव का मूल्य 1.03 kg पर स्क्वायर सेंटीमीटर इतना है. क्वेश्चन नंबर 5. Which of these components changes the state of refrigerant from vapor to liquid? इनमें से कौन सा घटक रेफ्रिजरेंट की अवस्था बदलकर उसे बाष्प रूप से द्रव रूप में परिवर्तित करता है? ऑप्शन ए कंप्रेसर, ऑप्शन बी एक्सपेंशन डिवाइस, ऑप्शन सी एवेपोरेटर, एंड ऑप्शन डी कंडेंसर. द राइट आंसर इज ऑप्शन डी कंडेंसर. इनमें से कंडेंसर यह रेफ्रिजरेंट की अवस्था बदलकर उसे बाष्प रूप से द्रव रूप में परिवर्तित करता है. क्वेश्चन नंबर 6. हाउ मच इज द
refrigeration capacity of 165 liters household refrigerator. 165 लीटर घरेलू उपयोगी रेफ्रिजरेटर की प्रशीतन क्षमता लगभग कितनी होती है? ऑप्शन ए 0.5 टन, ऑप्शन बी 1 टन, ऑप्शन सी 0.05 टन and option D 0.1 ton. The right answer is option D 0.1 ton. 165 लीटर घरेलू उपयोगी रेफ्रिजरेटर की प्रशीतन क्षमता लगभग 0.1 टन इतनी होती है. Question number 7. How does cold air spread inside frost-free refrigerator chamber? ठंडी हवा फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर के चेंबर के अंदर कैसे फैलती है? ऑप्शन ए ड्यू टू डिफरेंस ऑफ एयर टेम्परेचर, ऑप्शन बी with the help of evaporator fan, option C due to natural convection method, and option D with the help of evaporator. The right answer is option B with the help of evaporator fan. ठंडी हवा फ्रॉस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर के अंदर एवेपोरेटर फैन के मदद से फैलती है. क्वेश्चन नंबर 8. विच गैस टू बी यूज्ड टू फ्लश आउट द कॉइल्स ऑफ एयर कूल्ड कंडेंसर? एयर कूल्ड कंडेंसर की कॉइल्स साफ करने के लिए किस गैस का इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन ए ऑक्सीजन, ऑप्शन बी हॉट एयर, ऑप्शन सी ड्राई नाइट्रोजन एंड ऑप्शन डी प्यूरिफाइड ड्राई एयर. द राइट आंसर इज ऑप्शन सी ड्राई नाइट्रोजन. एयर कूल्ड कंडेंसर की कॉइल्स साफ करने के लिए ड्राई नाइट्रोजन इस गैस का इस्तेमाल किया जाता है. Question number 9. What type of filter dryer is used in car AC? कार AC में किस प्रकार का फिल्टर ड्रायर इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन ए स्टेनर टाइप, ऑप्शन बी ड्राई फिल्टर टाइप, ऑप्शन सी सिलिका जेल टाइप एंड ऑप्शन डी ड्रायर रिसीवर टाइप. द राइट आंसर इज ऑप्शन डी ड्रायर रिसीवर टाइप. कार एसी में ड्रायर रिसीवर टाइप का फिल्टर ड्रायर इस्तेमाल किया जाता है. क्वेश्चन नंबर 10. वाई OLP डिस्कनेक्ट फ्रॉम सर्किट? सर्किट से OLP डिस्कनेक्ट क्यों किया जाता है? ऑप्शन ए ड्यू टू ड्रॉन लो करंट, ऑप्शन बी ड्यू टू ड्रॉन लो वोल्टेज, ऑप्शन सी ड्यू टू ड्रॉन हाई करंट एंड ऑप्शन डी ड्यू टू ड्रॉन हाई वोल्टेज. द राइट आंसर इज ऑप्शन सी ड्यू टू ड्रॉन हाई करंट. हाई करंट खींचने के वजह से सर्किट से OLP डिस्कनेक्ट किया जाता है. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को आप लाइक और शेयर कीजिए और ऐसे और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए. हम जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में. तब तक के लिए गुड बाय.